क्या समुद्र में कोई विशाल जीव छुपा हुआ है? वैज्ञानिक तब से चकित थे जब उन्होंने पहली बार 1997 में एक अजीब ध्वनि सुनी थी। ये ध्वनि किसी भी जियोलॉजिकल और बायोलॉजिकल किसी भी चीज से मेल नहीं खाती। ये ध्वनि तकरीबन 7 मिनट के लिए सुनाई देती थी। पहली बार रिकॉर्ड किए जाने के बाद से ये सालों में कई बार सुनाई देती है। ये ध्वनि ऐसे सुनाई देती है। क्या ये पृथ्वी का हिलना डुलना हो सकता है? कुछ लोगों का कहना है कि ये कोई रहस्यमय विशाल जीव की ध्वनि है जो हमसे अभी तक छुपी हुई है।